सो एक भाई का मैसेज आया, भाई कोई गेमिंग पीसी अंदर 30,000। ओके, देखते क्या बनता है इस पे। ओके, तो प्रोसेसर मैंने लिया है AMD का Ryzen 5 5600G। मदरबोर्ड मैंने लिया है Asus की तरफ से Asus Prime B450M मदरबोर्ड। रैम मैंने लिया है XPG की तरफ से Gamix D30 DDR4 16GB का रैम। स्टोरेज मैंने इसमें लिया है 500GB का WD Green का SSD। पावर सप्लाई 550 वॉट का, या तो फिर आप कूलर मास्टर का ले लो या तो फिर आप एंड स्पोर्ट्स का ले लो, एक ही चीज है। कैबिनेट इसमें मैंने लिया है एंटी स्पोर्ट्स की तरफ से आने वाला एंटी स्पोर्ट्स इलाइट 1200। एंड आपका गेमिंग पीसी बनकर रेडी है। फॉलो फॉर मोर।